हम इसको सेक्शन को मिला के करते हैं कटिंग। जितना आपको वॉल्यूम चाहिए आप उसी हिसाब से कटिंग दे सकते हैं। आप इसको ट्विस्ट करो, फिर आप इसको कटिंग करो। या आप बीच से कटिंग दे सकते हैं, इससे और अच्छा वॉल्यूम आता है। ऐसे ये एंगल में आप काटो इसको। तो देखिए क्लियर आपको दिख रहा है। अब हम सामने का कटिंग करते हैं, फिर सबको मिला के लास्ट में फिनिशिंग देते हैं। स्टेप्स जो है वो आ गया है ऑलरेडी। अभी और यहाँ पे स्टेप्स हमको लेयर देना है। पहले साइड का कटिंग कर लेते हैं, ताकि हमको फिर कटिंग देना है और वॉल्यूम। तो ये भी नहीं